जेदी गड्डे होंदी है कौन होते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम संगत, क्या हाल चाल है? खैर खैरियत ना रोटी को से अल्लाह तो सलामत रखे, हमेशा और खुशी हो। ताबी लब गई है कितना पई है अटरंगे ने परो पई है अटरंगे ने चढ़ता कौन रहा है? तू चढ़ता रहा तो तू सट आया होगा उठा हैं? तू सट आया होगा ता हाँ सट दो आया बिया कौन सट आया आ वत चढ़ा था आप असा मैंने पे हैं आपी दे साबूदाने दे कीते खंड गिना। अच्छा संगत हुण मैं आया ओदा माल शाल छेड़ी वदा ते अपने आठे दे विच ये इदो मंज वधिया थई बिया उडो भिरा मेरे बदन ता है पर वो देखो वो जमीन दे विच थीवे ने जेले कुजा ते घाह वाहना वाला दोबारा ते उहदे विच ना वाला हाल मारने पौंदे, हाल मार के जरा कुजा आउंदे ओ कढना पौंदे वल बिया घाह वाया वो घाह ठीक थी आंदे ते ओ तो को हुण दिखेने हैं वो कुजा किवें कढदे ओदन जमीन दे विचों। अच्छा गड्ढे तैरी है नहीं? हाँ अच्छा तैरी नहीं यार, तैरी नहीं जेदी गड्ढे होंदी है कौन होते हैं? वो बाघा होते। अच्छा तैरी नहीं ए हुण कह दिए ये मजे होने दिए आधे पे गड्ढे तैरी है वैसे पिया ना वंजी में ना वंजी चलो बस तैरी नहीं है वो चाहे वे शाबाश। अच्छा संगत दे पे उठ को आज ढेर सारे दीवारा में बाद बोला आज मैं उठ छेड़ा ते उठ पहले मैं घर ही खड़ी रह गया जो ढेर सारा दीवारा चलेंदा रह गया मैं बोला उठ को चरावण छोड़ दिता हमी उनकी वजह ये है जो बात ये चार चार के ना थोड़ा जिहा नखरा बाल थी गया नखरे करना आई चरदा नहीं घट चरदा आई वो भाई दरख्त इतो मुँह मारना उतो मारना थोड़ा थोड़ा करके खाना बताना आई। चलो मैं के बाद कोई दीवाना को रिमांड देगी ना घर बंदर दे खाड़ के खासी वाती को पता लग सी कि मेरी कितनी कदर करना आई मेरा जतवाल ते हूँ मैं नहीं चरदा हूँ एक बोला दो चार बार में रिमांड दी हम बस टोका वो करके सटेंदा रह गया सरी का बोला टुरेंदा तो हम ही कहना हूँ लत्ता छत्ता मैं चलो सीधा कर रहा हूँ चलो कम अज़ कम इंसानियत तो है दिल बस मैं के चलो एक रिमांड इतनी ना दूँ आज बल चरावन आया बता मैं। तो वाल दोस्तों शाम थी गई है वीडियो दी इत्था ही एंड करने हैं। जेड़े दोस्त मेरे चैनल ते 90 मीटर आए हुए हैं तो वालो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो चा बेल आइकन को प्रेस करो चा ते मेरी वीडियो को लाइक शेयर करो चा कमेंट भी लाजमी किया करो सब कुछ सारी वीडियो होते ते ये भी लाजमी मेरे को दसाओ यार मैं मुख्तसर बनाना वीडियो तो मेरी ख्वाहिश होती है कि मैं मुख्तसर बनावा लेकिन मेरे दोस्तों को जितने मेरे व्यूअर्स हैं भाई उन्हें को पसंद आवे मेरी वीडियो तो वाल लाजमी मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दो तो मेरे को कमेंट दे भी लाजमी मशवरा दिता करो कि मैं थोड़ी वीडियो मुख्तसर बनाना ठीक है या ई तो वड्डी बनावा या ई तो मज़ीद छोटी बनावा वो भी मेरे को लाजमी तुसा कमेंट दे दसे सो। खुदा हाफिज़, अल्लाह तो को सलामत रखे, ढेग ढेग खुशियाँ माणो।